तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। गाइस तो देख सकते हैं आज हम लोग का काम मिला था भाई बेड बनाने का। जो और बेड में भाई देख सकते हैं बच्चा इधर कितना है। और बेड बनाने के बाद भाई हम लोग मशीन खड़ा कर दिए हैं और आप लोग को दिखा दे रहा है भाई कि देखिए किस तरह से बेड बनता है। भाई देखिए किस तरह से दिख रहा है और कितना अच्छा दिख रहा है। भाई कमेंट में आप लोग बताइएगा भाई किस तरह बेड दिख रहा है। और अगर बेड सही से नहीं बनाया भाई तो कमेंट में वो भी बताइएगा। देख सकते हैं आगे तक पूरा देख सकते हैं, जहाँ तक नज़र जा रहा है इधर पूरा बन चुका है भाई। और जितना भी इधर काम था भाई वो सब फिनिश हो गया भाई। देख सकते हैं अभी हमारे यहाँ खेती लगा हुआ है तो बच्चे लोग देख सकते हैं पूरा आप बदमाशी कर रहा है भाई। ये देख सकते देखिए इधर उधर जहाँ तहाँ पूरा चढ़ा रहा है भाई। और बोल रहा है भाई वीडियो हमें हम लोग को भी ले लो, तो इन लोग को भी ले लिए भाई। बोले ठीक है तुम लोग अपना बैठो खेलो। ऐसे बच्चे को बैठने के लिए मना नहीं करते हैं। देखिए जब ग्रीस लग जाता है घर जाता है तब इन लोगों को पता चलता है गाड़ी में नहीं बैठना चाहिए। और देख सकते हैं मशीन है हमारा। मौसम भी बहुत ही अच्छा है भाई अभी का। और देख सकते हैं बच्चे लोग हाय कर रहा है अभी। बच्चे लोग पूरा खुश है भाई, हम वीडियो बना रहे हैं तो देख सकते हैं सब लोग। लोडर बैठ रहा है भाई, बोल रहा है लोडर में हम लोग को बिठा के उठाओ। तो बोलिए नहीं, अगर गिर जाएगा बच्चा तो दिक्कत हो जाएगा भाई। घर वाले बोलेंगे कि क्या बैठाया था नहीं बैठाया तो सब ऑपरेटर पर गलती आ जाएगा, इसीलिए इन लोग को नहीं बैठाते हैं हम। बोले तुम लोग बन रहे गाड़ी उसी में तुम लोग खेल लो जितना खेलना है। इन लोग को दे देते खेलने के लिए। देख रहे वीडियो बना रहे, पीछे पीछे आगे आगे आ रहा है, इन लोग भाग रहा है ताकि बोल रहा वीडियो बना रहा है हम लोग को वायरल कर देगा। मुझे ठीक है तुम लोग को वायरल कर देंगे। देखिए और बेड किस तरह बना भाई वो भी बताइएगा भाई। देखिए अभी तो हम लोग लोडर मार के पूरा फिनिश कर दिए हैं और जितना भी इधर काम था भाई सब हम लोग का ख़त्म हो गया। और अब हम लोग चलते हैं फिर दूसरे जगह जाएंगे, दूसरे साइड पे। यहाँ पे तब कल से फिर ट्रैक्टर आएगा तभी काम होगा, क्या है कि फिर इधर डस्ट इस सब में डालना है तो कल से डस्ट डलाएगा हम लोग का। तो आज फिर गाड़ी काम ख़त्म हो गया तो गाड़ियाँ बंद कर दी हैं अब हम लोग जाएंगे अपना रूम पे। और उसके बाद आप लोग को वीडियो दिखाते हैं क्या करते हैं या नहीं करते। और आप मौसम भी देख सकते कितना अच्छा है, देख रहे हैं देखिए। और खेती लगा है तो और अच्छा लगता है हम लोग को भी इधर फसल देखने में। अगर वीडियो अच्छा लगा है लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में।